गाइज ये है टीवीएस रेडियन बाइक। देख सकते हैं कि इसका फ्रंट जो है स्पॉकेट जो है चैन का जो है अगला वाला गरारी जो है एकदम से कटा हुआ है। जब भी आपके बाइक को जो चलाने में जो है चरचराहट की आवाज़ आए तो इसको आपको एक बार चेक ज़रूर करना है। अगर ये स्पॉकेट कटा रहेगा तब भी आपका चरचराहट की आवाज़ आएगा। साथ में अगर आप ये जो है सॉफ्ट पे ऊपर जो है एकदम से सूखा रहेगा, ऑयल वगैरह नहीं पड़ा रहेगा तब भी आएगा। तो इस कंडीशन में जब भी आपके बाइक में चरचराहट की आवाज़ आए तो एक बार आपको ज़रूर से चेक करना है। तो चलिए मैं आपको इसकी आवाज़ को मैं सुनाता हूँ। देख सकते हैं कि किस तरह से इसका आवाज़ है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।